जेसीबी का काम है जहां रास्ता नहीं होता वहां रास्ता बनाना। ना रुकती है ना बहाने बनाती है, चट्टान हो या दलदल वो चलती है, क्योंकि उसे पता है रास्ते खुद नहीं बनते, बनाए जाते हैं। तेरी जिंदगी में भी कई बार रास्ते बंद मिलेंगे। लोग कहेंगे अब क्या करेगा, लेकिन तभी तुझे जेसीबी की तरह बनना होगा। ठान ले, मैं चलूंगा चाहे रास्ता हो या नहीं, क्योंकि रुकना अब विकल्प नहीं है,